सेटा मध्य प्रदेश गोटे इश्यू केस होता डेथ केस से कांचीपुरम कर्नाटक रु कफ सिरफ आसीथिला ता उपरे एटा जेहेतु सप्लाई जो जो स्टेट को होता पांडिचेरी राजस्थान मध्य प्रदेश ओडिशा को मध्य किछि मात्रा रे आसीथिला सेथिपाई आम स्टेट रे जहाँ प्रिकॉशन नेबा कथा आमे नहीं जाइछु ओडिशा को मात्र 130 टी आसीथिला बरगढ़ जिले में आसीथिला आउ ताकू आम फ्रीज कर देचु माने फॉर्म 15 इश्यू कर देचु हमर कौन से रिटेल को जाइनी कि कौन से लोक को दिया हैनी कि किछि एडीआर भी रिपोर्टिंग हैनी से आम स्टेट रे किछि पैनिक हेबार नाही किंतु सब प्रकार कफ सिरफ को धरी ए गोटे एडवाइजरी आसी प्रिकॉशनरी कहीं ना छोट पिला बहुत शिशु माने बहुत सेंसिटिव थांती आउ प्रत्येक एलोपैथिक ड्रग रे किछि साइड इफेक्ट थाए से एज बिकज से बहुत सेंसिटिव एटा को प्रोहिबिट करने को प्रिकॉशनरी एटा एडवाइजरी आसी जाइए 2 वर्ष तलू न देवाई किंतु बैन ड्रग लिस्ट रे एटा आसी नाही सेटा पर्टिकुलरली 26A अंडर रे आमर बैन ड्रग लिस्ट प्रोहिबिटेड ड्रग लिस्ट आसे सेटा सेरकम हैनी किंतु छोट पिला को पेडियाट्रिक ये प्रोहिबिट करा रेस्ट्रिक्ट करा सब डॉक्टर को परामर्श रे ही देवा कथा सेल्फ मेडिकेशन करबा कथा नुह बहुत जगह सेल्फ मेडिकेशन हेतु एटा असुविधा हेउछि सेते निहाती डॉक्टर्स को परामर्श नहीं आउ छोट पिला जते जाउचंती भी प्रत्येक पेशेंट छोट हो बड़ हो आमर गोटे पेशेंट हिस्ट्री सहित जीवा कथा को पिला कोटा को सेंसिटिव कहार गोटे औषध भल काम करे कहार गोटे सेंसिटिव रिएक्शन भी है एलर्जिक रिएक्शन भी है सेति बहुत कॉशियसली छुआ को सब ट्रीट करबा उचित किंतु आमर ए पर्टिकुलर औषध विषय रे आमे समस्त को चेतावनी दे देछु आउ केमिस्ट ड्रग्स एसोसिएशन कर जे सेक्रेटरी तांको भी सर्कुलर एडवाइजरी टाको इमीडिएटली हमें सर्कुलेट कर देछु आमर लोकल मैन्युफैक्चरर्स मान को भी डकैछि मीटिंग पई एथि विषय रे डिस्कस करबा को बट आम स्टेट रे कोनोसी जागरो कोनोसी कफ सिरफ रे किछि साइड इफेक्ट कि एडवर्स रिएक्शन रिपोर्टिंग नहीं हाँ आमर रेगुलर चढ़ाऊ हो आमर टास्क फोर्स अच्छी जिते जेकोसी सेंसिटिव इश्यूज हुए जमती एमटीपी किट्स उपरे होता कोडिन कंटेनिंग कफ सिरफ उपरे होता आपणकर कॉस्मेटिक्स उपरे भी मझिरे मझिरे नॉर्मल इंस्पेक्शन छड़ा केबे भी किसी सेंसिटिव इश्यू आसिले आमर टास्क फोर्स सहित रेड हुए जदि आपंक आम भिडी भल लगा तेब आम चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करने को जमा भी भूलु नहीं।